नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव यूपी न्यूज़ 24। हम इस समय हैं इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में मेगा ट्रेड फेयर सेंटर में। आपको बता दें कि यहाँ पर इस ट्रेड फेयर में अलग अलग तरह के लोग आते हैं और नई नई चीज़ों को देखने को मिलता है। फिलहाल इस ट्रेड फेयर में हम यहाँ पर खड़े हैं और मिनी सेफ करके हैं, इलेक्ट्रॉनिक तंदूर है और आपको इसके बारे में बताएंगे कि इसमें सब कुछ बना सकते हैं। भाई साहब का क्या शुभ नाम है? हैप्पी ने देखिए इलेक्ट्रॉनिक तंदूर बनाया है और तुरंत ही डाल करके तंदूर बना दी है। इसमें ये आलू कुलचा बना है विदाउट ऑयल, जो आप घर पे फ्राई करते हो, तलते हो, इसके अंदर विदाउट ऑयल है। आलू कुलचा, पराठा, पिज़्ज़ा, नान, रोटी, बिस्किट, केक, ऑल इन वन है ये मशीन। ये आपका माइक्रो ओवन, OTG सबका काम करेगा। ये देखिए अभी नान डाल रहे हैं। होटल में नान खाता तो नान चिंगम हो जाता, रबड़ हो जाता। इसमें आपका नान चिंगम नहीं होगा, रबड़ नहीं होगा। हमने एक डाला आइटम, इस तरह से आप 4 नान घर पे बना सकते हो। ये रोस्टेड आलू डाला है। ऐसे ही आप भिंडी, गोभी, करेला, फ्रेंच फ्राइज बना सकते हो विदाउट ऑयल। घर पे तलते हो, फ्राई करते हो, बच्चों को फ्राई करके देते हो, इसके अंदर रोस्टेड हो जाएगा विदाउट ऑयल। जो घर पे आपके 4-5 हज़ार की महीने की ऑयल की खपत हो रही है, वो बंद हो जाएगी आपकी, जीरो मेंटेनेंस है। ये बताइए कैसे वो जानेंगे कि उनका आलू हो गया है, उनका पिज्ज़ा हो गया है? ये मैनुअल मशीन होता है। ये देसी कॉन्सेप्ट है। इसमें कोई टाइम नहीं, नोब नहीं, स्विच नहीं है। आलू और वेजिटेबल को 10 मिनट लगता है, बाकी चीज़ें सब 2-2, 3-3 मिनट में होती है। मैनुअल होता है, खोल के देखना। जैसे कि ये नान है, आपके सामने अभी डाला था, डन हो गया। अगर नहीं आपको कच्चा लग रहा है तो इसको दोबारा आप अंदर कर सकते हो। अच्छा, इसमें 2-2, 4-4 मिनट में सब चीज़ बन जाती पलटना है। ही पड़ता है। इसमें कोई चीज़ को रोटेट नहीं करना, दोनों साइड से हीट है। ऊपर से भी हीट है और नीचे से भी हीट है। किसी भी चीज़ को इसको पलटना नहीं है। ये देखिए अभी नान और बैक ऑफ द नान, दोनों साइड से पकेगा नान। अभी ये पिज़्ज़ा डालेगा, ओवन में डालते हो, आधा घंटा लगता है पिज़्ज़े को। इसमें 2 मिनट में पिज़्ज़ा होगा, 2 मिनट में क्रिस्पी पिज़्ज़ा। ओवन में करते हो, वेजिटेबल ब्लैक रहता है, इसके अंदर क्रिस्पी पिज़्ज़ा रहेगा 2 मिनट में। ये देखिए पिज़्ज़ा टॉपिंग करके इस तरह से रख दो। ये तो हमने एक रखा है, इस तरह से आप 2 पिज़्ज़ा रख सकते हो। अच्छा, एक साथ 2 पिज्जे यस रखते सर, हैं? क्वांटिटी डबल। 2 पिज़्ज़ा 2 मिनट में डन हो जाएगा इसमें, और नीचे से क्रिस्पी भी होगा अच्छा, फिर। सिर्फ 2 मिनट में बन जाएगा? यस सर, 2 मिनट में मैगी बनता था, हमने पिज़्ज़ा बना दिया 2 मिनट में। 2 मिनट में पिज्ज़ा? यस सर, 2 मिनट में क्रिस्पी पिज़्ज़ा रहेगा इसमें। ऐसी पिज़्ज़ा, नान, रोटी, आप लोग पराठा। कहाँ से आए मिनी सेफ? हम दिल्ली से हैं सर। बाकी दिल्ली से पेटेंट प्रोडक्ट है, ISO सर्टिफाइड है। अच्छा, ये पेटेंट प्रोडक्ट? यस सर, हमारा। आपके अलावा अभी कोई नहीं बनाता इसको? नहीं सर, ये मतलब हमारा खुद का मैन्युफैक्चरिंग है। अच्छा। ओखला में, दिल्ली में 2 फैक्ट्री है हमारा। अच्छा यस, बाकी हर साल हम इधर आते हैं एग्जीबिशन में। अच्छा, हर साल आते हैं? यस सर। तो इसको अभी आपने इसका पेटेंट ले रखा है इसका? यस सर। बाकी यही मॉडल 2 घर के लिए, बाकी सब कमर्शियल है हमारा, होटल के लिए। कॉमर्शियल वाला कि अगर मान लीजिए ये स्टार्टिंग साइज है हमारा कमर्शियल। ये कॉमर्शियल? इसमें 4 पिज़्ज़ा 2 मिनट में हो जाएगा। अच्छा यस, ये कमर्शियल साइज है हमारा। 4 पिज़्ज़ा 2 मिनट में, बाकी इससे बड़े भी आते हैं। 8 अच्छा। पिज़्ज़ा, 12 पिज़्ज़ा, उस तरह से अच्छा, हर चीज़। तो इसमें भी सारी चीज़ें कॉमर्शियल वाला बना सकते हैं? यस सर, यस सर। बाकी कई सारे इधर रेस्टोरेंट है, मुझे याद में नहीं है। कई सारे रेस्टोरेंट है जो लखनऊ में मेरा तंदूर यूज़ कर रहे हैं ये। अच्छा, यस सर। तो अगर मान लीजिए हमारे कोई घर में यूज़ करना चाहता हो आप, तो घर के लिए ये 2 मॉडल हैं सर जी हमारे पास। अच्छा, ये 2 ये घर के लिए। इसमें 1 पिज़्ज़ा आएगा, अच्छा इसमें आपका 2 पिज़्ज़ा आ जाएगा। अच्छा, ये वाला मॉडल है जो आपको पड़ता है 3790 में। ये वाला पड़ता है 4490 में आपको मॉडल। 3790 मतलब अगर हमारे दर्शकों को हिंदी में बताना चाहें तो क्या? 3790 रुपये सर। ये 4490 रुपये में बड़ा मॉडल। इसमें 2 पिज़्ज़ा 2 मिनट में होगा, इसमें 1 पिज़्ज़ा 2 मिनट में होगा। अच्छा, एक बार हम आपकी इस स्क्रीन के यहाँ दिखाना चाहेंगे। हाँ, हाँ, दिखाइए। देखिए ये जो आप तंदूर लेंगे, इलेक्ट्रॉनिक तंदूर, तो इसमें क्या क्या बनने वाला है आपको बताते हैं कि इसमें आप रोटी बना सकते हैं 2 मिनट के अंदर 9, 4 पिज़्ज़ा एक साथ 2 मिनट में बना सकते हैं, 2 किलो पनीर टिक्का आप 3 मिनट में बना सकते हैं। इसके अलावा 2 किलो चिकन टिक्का 10 मिनट में बना सकते हैं और 2 किलो फिश टिक्का 6 मिनट में बना सकते हैं। 2 किलो फ्रेंच फ्राइज़ 10 मिनट में बना सकते हैं और 2 किलो बिस्किट जो है वो 3 से 4 मिनट बना लेंगे। 1 किलो केक आप सिर्फ 5 मिनट में बना लेंगे, पाउडर वाला जी। और अभी देखिए ये कितना बढ़िया लग रहा है। अभी पिज़्ज़ा हमारे सामने डाला गया था और बन भी गया है। और वैसे अभी हमने आलू चखा था, अच्छा था, स्वाद भी बढ़िया था आलू का। और निश्चित तौर पर इसमें जो चीज़ें हैं हम लोग के सामने बना रहे हैं और सिर्फ मिनटों में बन रहा है, नहीं 1 या 2 मिनट का समय ले रहे हैं। 3 या 4 मिनट का समय जो इन्होंने बताया है उससे पहले ही बना के दे रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि माइक्रो ओवन में जो लोग डालते हैं उसमें उन्हें सेटिंग करनी होती है। यहाँ ये मैनुअल है, हमारे घर की महिलाएं खुद भी देख सकती हैं और इसको पलटना नहीं है। अगर आप इसमें कुछ भी कर रहे हैं तो इसको पलटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो आपने क्या नाम बताया था अपना? हैप्पी। हैप्पी।
तो हैप्पी जी, अगर ये मान लीजिए अगर आप कोई ऑनलाइन मंगाना चाहे तो क्या करेगा? ऑनलाइन मंगवा सकते हो। ऑनलाइन में ये न्यू मॉडल नहीं है, इधर आपको लिए न्यू मॉडल निकाला है हमने। न्यू मॉडल में विशेषता क्या है? न्यू मॉडल में जैसे कि इसमें क्या है, जो कोटिंग है ये सेरेमिक कोटेड हमने किया है, हाँ, और विद ये स्टैंड किया है। इसको ग्रेनाइट मार्बल कहीं पे भी रख के यूज़ कर सकते हो, गर्म नहीं होगा। और ऊपर ये स्टेनलेस स्टील का टॉप दिया है, जैसे आपका पिज़्ज़ा बन गया ऊपर रखोगे गर्म रहेगा पिज़्ज़ा। अच्छा। यस। तो ये हम लोगों के साथ हैप्पी जी बात कर रहे थे, जो कि मिनी शेफ की तरफ से थे। इनकी खुद की अपना ब्रांड है, इनका पेटेंट है। और आप में से किसी को भी अगर चाहिए कि 2 मिनट में पिज़्ज़ा बनाना है, 9 से 10 आइटम आपको मिनटों में तैयार करना है और इलेक्ट्रॉनिक तंदूर से, तो आप ज़रूर संपर्क करिए इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में मिनी शेफ को। थैंक यू वेरी मच।